Mackie Q2 TM, ये न्यू मॉडल का जो मशीन, इसमें टेकाबलेबल सेटिंग करने के लिए एक बार दादा दिखासो ना, मशीन टेकाबलेबल सेटिंग करने के लिए इस बटन प्रेस करके ऑन करिएगा। (72) आ रहा, 72 में इस दबा दीजिए। इसमें आपका टेकाबलेबल तो नंबर आ रहा वैल्यू कुछ भी आ सकता, इसमें टेकाबलेबल सेटिंग यहाँ से हो जाएगा 72 में। और इसमें रीसेट व रोटेशन घुमाने के लिए आपको करना पड़ेगा, ई बटन एक बार प्रेस कर दीजिए। (68) में आपको जो ये बटन आपका स्पीड लॉक करने के लिए रखना 45 रख दिया। 45 रखने का बाद दिखा देगा। मशीन स्पीड बहुत ज़्यादा हो गया, इसका स्पीड घटाने के लिए 68 जाके S 3000 से ऊपर आ जाएगा नहीं, ठीक है। 68 में इसमें आपको रोटेशन आपको उल्टा करने के लिए 43, ये आपका रोटेशन, ये उल्टा घूमेगा, ये राइट घूमेगा, जो सामने घूमेगा ये रोटेशन के लिए। और इसमें रीसेट करने के लिए आपको प्लस और माइनस दोनों बोताम एक साथ दबा के ऑन करिएगा। 42 आ रहा, प्लस दबा दीजिए, रीसेट हो गया। पहले था 3000, अभी 3700 स्पीड। घूमेगा ना।